हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आज आपको बताने वाला हूँ सेस्टोन कोल्ड एफ सिरप के बारे में, जो कि ये एक सिप्ला कंपनी की है और ये 60 ml की है। इसके अंदर ऑरेंज फ्लेवर रहता है और जो कि बच्चों में जुकाम उकाम हो तो उसमें आप दे सकते हैं। और इसकी एमआरपी की बात करें तो 77 रुपीज़ एमआरपी है, जो कि आपको हर मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। बहुत ही बेहतरीन है जुकाम उकाम के लिए। कुछ इस तरह की पैकिंग है अंदर से, जो कि आप देख सकते हैं। बच्चों को दे सकते हैं आप, जुकाम उकाम हो तो बहुत ही बेहतरीन काम करेगी। थैंक यू दोस्तों, सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे।